कबूतर ने रेल की पटरी पर एक बड़ा सा घोंसला बनाया और फिर उसमें रहने लगा। कुछ दिनों बाद कई सारे अंडे दिए और फिर अंडों से छोटे छोटे बच्चे निकले। कबूतर अपने बच्चों के साथ बहुत खुश था, लेकिन बच्चे भूखे थे, इसलिए कबूतर बच्चों के लिए दाना लेने जाता है। कबूतर दाना चुग ही रही होती है कि अचानक तेज स्पीड में एक ट्रेन आती है और कबूतर के ऊपर से गुजर जाती है। कबूतर घायल था। कबूतर जैसे तैसे अपने बच्चों के पास आता है, उन्हें दाना खिलाता है। चूजे अपनी माँ को देखकर रोने लगते हैं। दिन बीतते हैं और कबूतर ठीक हो जाता है। फिर भी कबूतर रोने लगता है। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।